नमस्कार, आप सभी का इस वीडियो के अंदर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे कि किस प्रकार से जेतेश्वर धाम आवासीय विद्यालय सिणधरी में प्रवेश लिया जाता है और इसकी ऑनलाइन साइट क्या है, अप्लाई करने की लास्ट डेट और लास्ट डेट कब है, इसके अलावा अप्लाई करने के लिए कौन कौन से दस्तावेज़ आवश्यक है। तो ये सारी जानकारी इस वीडियो के अंदर हम लोग प्राप्त करेंगे। वीडियो में अंत तक बने रहें, तब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीडियो को शेयर करें। तो प्रवेश के लिए कौन कौन से आवश्यक दस्तावेज़ और उनकी लास्ट डेट क्या होगी, आवेदन कहाँ से करें और आवेदन के लिए निष्क्रमण प्रमाण पत्र कैसे बनाएं, आवेदन हेतु आवश्यक दस्तावेज़ क्या क्या होंगे, उन सब की जानकारी हम लोग वीडियो के अंदर प्राप्त करेंगे। वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहें। तो आवश्यक दस्तावेज आधार कार्ड, जन आधार कार्ड, जाति प्रमाण पत्र, राजस्थान का मूल निवास प्रमाण पत्र, अगर बीपीएल है तो बीपीएल कार्ड नंबर, अगर दिव्यांग है तो दिव्यांग प्रमाण पत्र, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, पूर्व कक्षा की अंक तालिका, निष्कर्मणीय पशुपालक प्रमाण पत्र जिसमें 100 से अधिक पशु होना अनिवार्य है, आवेदक स्टूडेंट की बैंक डायरी और अगर गैर बीपीएल है तो आय प्रमाण पत्र भी लगाना अनिवार्य होगा। छात्र देवासी, रबारी एवं राई का निष्क्रमण प्रमाण पत्र जाति का होना चाहिए। पशु पालकों में भी सर्वप्रथम अनाथ, तत्पश्चात विधवा, परित्याग, विशेष योग्यजन एवं बीपीएल परिवारों के पात्र विद्यार्थियों को वरीयता दी जाएगी तथा जो लोग अन्य कैटेगरी के अंदर आते हैं उनको अंतिम कक्षा प्राप्तांक के हिसाब से नियमानुसार प्रवेश मिलेगा। इसके अलावा इसमें जो एडमिशन है वो पहले आओ पहले पाओ के हिसाब से प्रवेश मिलेगा। ऑनलाइन आवेदन आपको करना पड़ेगा। आवेदन मोबाइल फ़ोन के द्वारा या कंप्यूटर या ई मित्र कियोस्क से अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा जो प्रवेश अगर सुनिश्चित, इसके अलावा जैसे ही आपने आवेदन कर दिया उसके बाद में प्रवेश सुनिश्चित होने पर नियत तिथि को मैसेज द्वारा सूचित किया जाएगा। प्रवेश सुनिश्चित होने पर आवेदन एवं आवेदक एवं आवश्यक दस्तावेज की हार्ड कॉपी विद्यालय में जमा करवानी होगी और इसके अलावा जो निष्कर्मणीय प्रमाण पत्र छात्र के पिता के नाम का बनेगा तथा पटवारी या सरपंच के साइन उस पर करवाने होंगे। इसके अलावा अगर आप जानना चाहते हो कि निष्कर्मणीय पशुपालक जो प्रमाण पत्र है वो कैसे बनता है, उसकी पूरी जानकारी मैंने पिछले वीडियो के अंदर दे दी है। तो अगर आप जानना चाहते हैं तो उस वीडियो को देख लें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें अगर आपको पसंद आए। अगर हमारा चैनल से आप और ज़्यादा जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।